हेलो गाइस, जैसा कि आप सब लोग देख सकते हैं, हम लोग के इधर मतलब लगातार 5 दिन से बारिश हो रहा है। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, बारिश में मतलब बैल जो है वो चरने जा रहा है। लगातार 5 दिन से बारिश हो रहा है, मतलब बारिश थमने का नाम ही नहीं ले रहा है। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, चारों तरफ पानी ही पानी है। हम लोग घर से निकले भी नहीं हैं अगले 5 दिन से। दोस्तों